यार भाई यार आज से चीपेस्ट एक्सपेंसिव KFC का बर्गर चेक करने जा रहे हैं भाई यार। ये देखो यार चले जा रहे हैं यार, पहुंच भी गए और ये बगल में एल डोमिनोज है यार, दिखाना चाह रहे हैं भाई यार। चलो यार पहुंच गए अंदर। ये भाई ऊपर हो रही है व्यू यार KFC का, वाह यार वाह भाई यार मज़े से आप ऑर्डर कर दिए। वाह ये देखो व्यूज़ चेक चेक करें यार, वाह रे वाह। यहाँ पे हम लोग बैठेंगे खुली सी दरमियान में। वाह यार बिल देखो सारा बिल और बर्गर भी आ गया मस्त यार। इसको ये जो हम लोग चेक करेंगे यार चीपेस्ट है तो इसको मैं 10 में से 7 ही दूँगा यार, मस्त पर 10 में 7 यार। ये भी अच्छा ही है पर इसको भी मैं दूँगा 10 में 7। बड़ा भी दूँगी बर्गर क्रंची है भाई। KFC का तो टाई हो गया भाई, टाई हो गया भाई। इसका नंबर हुआ टाई, तो आप लोग को जान रही हो ना भाई यार। मस्त कल मिलता है आपसे, गुड बाय भाई। ये ना वापस की मस्ती करा के देखो नीचे पापा को, हाँ ये है ना।